पिंटू। दादी नींद नहीं आ रही है, टीवी देख लूं क्या? दादी मुझसे बातें कर ले। पिंटू। दादी क्या हम हमेशा 6 ही रहेंगे? आप, मम्मी, पापा, दीदी, मैं और मेरी बिल्ली। दादी नहीं बेटा, आपके लिए कल डॉगी भी आ रहा है तो 7 हो जाएंगे। पिंटू। दादी डॉगी तो बिल्ली को खा जाएगा तो फिर 6 हो जाएंगे। दादी बेटा आपकी शादी हो जाएगी तो फिर 7 हो जाएंगे। पिंटू। फिर बहन शादी करके चली जाएगी तो फिर 6 हो जाएंगे। दादी फिर तुम्हारा बेटा हो जाएगा तो फिर 7 हो जाएंगे। पिंटू। तब तक आप मर जाओगी, वापस से 6 हो जाएंगे। दादी कुत्ते जा टीवी ही देख ले।